खांसी में तो धमाल मचाता है ये उपाय। आपको क्या करना है, एक अनार को भून लेना है और उसके बाद उसका रस निचोड़ लेना है। उसी के अंदर थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करके अगर किसी भी व्यक्ति को दिया जाए कि उसकी खांसी बिल्कुल ठीक नहीं हो रही है, लगातार खांसी चल रही है, उसमें कफ बलगम निकल रहा है या आपको लग रहा है कि खांसी कर करके परेशान हो चुके हैं, तो इस उपाय को आप करेंगे, आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। भुने हुए अनार के रस के अंदर आपको काली मिर्च का पाउडर ऐड करना है चुटकी भर और इसे ले लेना है। इंस्टेंट आपको रिलीफ मिलेगा। चाहे लगातार खांसी चल रही थी, चाहे कफ वाली खांसी थी, चाहे आपकी खांसी रात को सोते समय पर आ रही थी, सब में आराम आ जाएगा।